नमस्ते फ्रेंड्स। ये रहा एक वॉशिंग मशीन। ये कैंडी कंपनी का है, 6.5 किलो का है। देखिए, तो ये मशीन पूरा ठीक ठाक ही है, कंडीशन वर्किंग में है। तो इसका क्या हुआ मुश्किल, ये इसका जो ड्रेन पाइप है, मतलब कि पानी निकलने वाला पाइप, ये पाइप टूट गया। इसलिए एक कस्टमर ने कंप्लेंट किया था। मैंने एक ठो नया पाइप लेके आया। ये रहा नया पाइप इसका। तो इसी पाइप को अभी हम लगा देंगे। पाइप लगाने के लिए इसका पीछे से ये कवर खोलना पड़ेगा, तब जाके ये पाइप जहाँ पे लगेगा वो होल्स निकलेगा। तो खोल देते हैं अभी इसको। चलिए, कवर खोल के ड्रेन पाइप मैंने ये लगा दिया और ये अच्छा सेटिंग हो चुका है, कोई मुश्किल नहीं होगा। तो इसी के साथ आज का इस वीडियो हम ख़त्म करेंगे। थैंक यू ऑल फ्रेंड्स, मिलेंगे नेक्स्ट और एक वीडियो में।